दोस्तों, क्या आपको पता है कि जापान के लोग प्याज को इस तरह से गैस में रखकर एक ऐसी चीज बनाते हैं जिससे वो कभी भी बीमार नहीं पड़ते। इसके लिए वो एक प्याज को गैस में रखकर उसमें आधा नींबू का रस, थोड़ा सा तिल का तेल और थोड़ा सा नमक डालकर इसमें बिल्कुल अच्छे से मिलाते हुए धीमी आंच में इन्हें कुछ देर तक पका लेते हैं। उसके बाद जब ये अच्छे से ठंडा हो जाता है, फिर इसके रस को वो डेली रात को सोने से पहले आधा चम्मच पीते हैं। आप भी ये नुस्खा ट्राई कर सकते हैं, जिससे आप भी कभी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे।